हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल असीम मॉनिटर पर। अगर दोस्तों आपका यूट्यूब पर अगर आपको दोस्तों प्रॉब्लम दिख रहा है, जो भी आप वीडियो यूट्यूब के अंदर अपलोड करने जाते हो, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपका वीडियो पर कोई साउंड नहीं आ रहा है दोस्तों, इस तरीके से आपका चल जाता है, वीडियो आपका चलता है लेकिन आपको साउंड नहीं दिख रहा है दोस्तों। तो कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। यूट्यूब के अंदर दोस्तों ये प्रॉब्लम काफ़ी लोगों को आता है, किसी किसी को दोस्तों शॉर्ट वीडियो में या किसी किसी को लॉन्ग वीडियो में अपलोड करने के टाइम उसको दोस्तों कोई भी वीडियो का साउंड जो है वो नहीं दिख रहा है, लेकिन वो वीडियो अपलोड करने के बाद उसका साउंड दूसरे को दिख रहा है, यानी कि उसको दूसरे को सुनाई दे रहा है। तो दोस्तों कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। ये दोस्तों न्यू प्रॉब्लम है यूट्यूब का, तो इस वीडियो को अगर आप देख लोगे तो 100% सॉल्व हो जाएगा। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। एंड अगर आप दोस्तों चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करता है। फर्स्ट काम आप क्या कर लीजिएगा दोस्तों, अगर आपको यूट्यूब में वीडियो अपलोड करने के टाइम या फिर आपको कोई भी दोस्तों जो मैं आपको बताया वो साउंड का प्रॉब्लम दिख रहा है, साउंड नहीं आ रहा है, तो उसके लिए यहाँ से आपको बैक कर लेना होगा। बैक कर लीजिएगा। पहला काम आप क्या करना है दोस्तों, फ़ोन का सेटिंग एप्लीकेशन है, इसको ओपन कर लीजिएगा। स्टेप बाय स्टेप देखिएगा दोस्तों, कोई भी स्किप मत कीजिए, छोटा वीडियो होगा। इस तरह सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको दिखिए ऐप्स या ऐप मैनेजमेंट, तो उसका ऊपर क्लिक करके यहाँ पर आपको इस तरीके से दिख जाएगा। तो नीचे आ जाना होगा, मिल जाएगा यूट्यूब। तो यूट्यूब का ऊपर क्लिक करिए दोस्तों, यहाँ पर आपको नीचे आ जाना होगा। यहाँ पर आपको मिल जाएगा स्टोरेज या स्टोरेज यूसेज, तो क्लियर कैच कर लीजिएगा यूट्यूब का और क्लियर डाटा। क्लियर डाटा करने के बाद यहाँ पर आपको और एक काम क्या करना पड़ेगा। ये दोस्तों न्यू अपडेट के अंदर यूट्यूब का ये प्रॉब्लम आया है दोस्तों सभी को। तो यहाँ पर आपको सिंपल प्ले स्टोर में आने का सर्च कर लेना होगा यूट्यूब। इस तरह से यूट्यूब सर्च कर लोगे, अगर आपको अपडेट दिखे तो अपडेट कर लीजिएगा। अगर आपका अपडेट आ गया, अगर आप अपडेट कर लिया तो 100% ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। एंड दोस्तों जो बताए उस तरीके से कीजिएगा। उसके यूट्यूब को ओपन कीजिएगा, जो भी वीडियो है जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, साउंड में ऑफ कर लेता हूँ पहले। जैसे ये मेरा वीडियो है, तो इसका ऊपर क्लिक किया, यहाँ पर आप साउंड सुन पाओगे। स्वागत है आप सभी का। तो देख पा रहे हो दोस्तों, इस तरीके से आप साउंड आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। साउंड आपका आ जाएगा 100%। अगर आपका दोस्तों आ गया तो कमेंट में जरूर बताना। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।